something. Could have seen it in your eyes. Took a second, but I'm right here, waiting for you with open arms. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting up by 7. You'll be saying over, so it's guaranteed. I'll be forever thinking about you and me. 'Cause you're in my head, 'cause you're in my what you think? What you think? 'Cause you're in my what you think? अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू व्लॉग्स प्लेनेट एंड वेलकम टू एन अदर वीडियो नहीं व्लॉग। आई होप कि आप सब ठीक होंगे, आपको भी नादिली या फिर अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। तो ये इस्लामाबाद टू अहमदाबाद पार्ट 2 है और उसके बाद पार्ट 1 अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो आप पीछे जाइए और पार्ट 1 देखें। और उसके बाद अभी हम जाने वाले हैं, टाइम हमारा हो रहा है करीबन 5:45 हो रहा है और अभी आ रही है गाड़ी। तो अभी हम अहमदाबाद की तरफ जा रहे हैं। तो फिर उधर एक आबशार है, और कौन सी आबशार है? अम्ब्रेला वाटरफॉल, नूरी आबशार है। तो उधर जाएंगे और आपको माहौल दिखाएंगे। तो नाश्ता आ चुका है, अभी नाश्ता कर रहे हैं और साथ दही है और अंडा है। और माशाल्लाह यार व्यू काफ़ी मज़े का है। अभी सुबह मैं दिखाता हूँ, ये सीन है। सारा इस्लामाबाद अभी सोया हुआ है और हम उठ के अभी जा रहे हैं। पहले जी चलते हैं आराम से। एक खिड़की खोल कर थोड़ा सा दिखाते हैं। हम बाहर निकले और माशाल्लाह से यार काफी ठंडी ठंडी हवाएं हैं और काफी ठंडा ठंडा मौसम है। हेलो, ये बोले पीर सुहावा हम लोग पहुंच गए हैं और काफ़ी यार मज़े का व्यू है, बहुत ही मज़ा आ रहा है। और माशाल्लाह यार ग्रीनरी जो है इसके साथ ट्रीज, जो रोड आ रहा है यार बिल्कुल बनना है कि अपने मतलब की जगह है। और उसके बाद अभी 15 या आधा घंटा लगना है, आधा घंटा है। फिर उसके बाद हम नूरी आबशार पे पहुंच जाएंगे और बहुत मज़ा आ रहा है यार। मैं ऐसा कर रहा हूँ गाड़ी में बैठ के ज़्यादातर मैं व्यू को कैप्चर कर रहा हूँ ताकि जो है उसके पीछे जो साउंड मेरा लग जाए तो वो और अच्छा लगेगा। उधर पहुँच के मैं अपनी व्लॉगिंग करूँगा। तो मैं आपको यहाँ से भी व्यू दिखाता हूँ यार माशाल्लाह। अभी हमने हिल्स को जो है उधर से पीछे से क्रॉस करते आए हैं, अभी ऊपर बहुत आ गए हैं। अभी आगे भी हिल्स है तो जाते जाएंगे और फिर उसके बाद जो पहुँच जाएंगे। तो मैं आपको अभी एक और व्यू दिखाता हूँ साथ साथ। माशाअल्लाह I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play
wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate. माशाल्लाह यार, यार इतनी ज़्यादा इधर खामोशी, इतना सुकून और ठंडी ठंडी जो माहौल है आसपास का यार, और जो ये क्यूट वॉइस, दिल खुश हो रहा है यार बहुत ज़्यादा। आपको मैं रास्ता तो पहले दिखाऊं। अभी आगे जाते जा रहे हैं, माशाल्लाह ये सांस से पानी बहता जा रहा है ऊपर से, और भाईजान बहुत मजे का। मैं तो गया, खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया, हो गया काम हमारा पूरा हो गया। खैर है, वैसे भी नहाना तो था ना, अभी नहा लिया तो खैर है। तो फाइनली मैं खेड़ी पहन के आ गया हूँ। अभी गाड़ी में शुक्र पड़ी हुई थी, खैर गीला हो गया, कोई मसला नहीं। आगे आबशार में जाके वैसे ही हमने नहाना था, कोई मसला नहीं। हमने पहले इधर का पानी भी ट्राई कर लिया, लेकिन बड़े मजे का रिकॉर्ड हुआ, साथ साथ व्लॉगिंग में रिकॉर्ड हो गया। मैंने तो भाई जूते उतार लिए थे, इधर तस्वीर बनानी थी, तो मैंने कहा यार भाई की खेड़ी भी ना ख़राब होती हो। तो अभी जो है थोड़ा सा आगे जाते हैं और अब आबशार की तरफ जाएंगे। ये छोटा सा एक हमें मिला था प्यारा व्यू, तो हमने गाड़ी रोक ली और फिर ये जो कैप्चर कर लिया। आई होप कि आप लोगों को भी ये बड़ा अच्छा लग रहा होगा। माशाल्लाह यार बहुत प्यारे ये कुदरत के नज़ारे हैं और दिल खुश हो जाता है। ये सिर्फ जितना कैप्चर मैं करता हूँ वहाँ, तो ये आप लोगों के लिए होता है, व्लॉगिंग के लिए। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना इस व्यू के लिए और चैनल सब्सक्राइब करने। तो चलिए आगे चलते। ये माहौल है, काफी मजा आ रहा है यार, काफी एंजॉय हो रहा है। सिर्फ 15 से 20 मिनट है इस पहाड़ की, हमने चढ़ ली अभी पीक, और इसके बाद अभी हम नीचे उतरेंगे तो फिर वो जो है नूरी आबशार आ जाएगी। और वो एक हिडन आबशार है, वाटरफॉल, बहुत रेयर लोगों को पता है। नेशनल बैंक तो हर जगह, लेकिन चलता कहीं कहीं है। फॉरेन बैंक जब भी देखो लिंक डाउन।
तो हम अभी उतर गए हैं और माशाल्लाह से जो यार आवाज़ है, नेचर की जो आवाज़ आ रही है, स्वीट बर्ड्स की, उसके साथ साथ मुख्तलिफ़ चीज़ों के साथ ये दरिया ये बह रही है, पानी बह रहा है और उसके बाद क्या व्यू है। और ये बड़ा मज़ा आ रहा है इधर चल के और काफ़ी ज़्यादा जो है ना इत्मीनान वाली जगह। गाड़ी हमने पार्क कर दी है और अब नूरी आबशार की पार्किंग है। थोड़ा सा अभी हमने जो है 30 मिनट्स के ऊपर हाइक करनी है, उसके बाद फिर अपना माहौल आएगा। तो पहले हाइक करते हैं, थोड़ा सा आगे जाते हैं, फिर उसके बाद जो है मैं पहले पे ये जो है खेड़ी को उतार के शूज़ पहन लूँ। आई होप कि अब तक थोड़े बहुत ठीक हो गए। जैकेट्स ले रहे हैं अभी हम 2 4 5 जैकेट्स लेते हैं। उसके बाद नीचे मैं आपको आबशार एक मिनट दिखाऊँ, थोड़ा सा व्यू यहाँ से। तो जैकेट ले ली है, लाइफ जैकेट, बिकॉज ये लेना लाजमी इधर मस्ट है। अलाउ ऐसे नहीं है अलाउ, अगर आपके पास जैकेट नहीं है तो आप जा नहीं सकते। और हमने नहाना भी है तो फिर थोड़ा सा मसला है, तो हमने जैकेट ले ली है। तो चलिए अभी नीचे की तरफ जाते हैं और फिर माहौल उठाएंगे। मेरे जूते अभी भी फुल गीले और ऐसा लग रहा है कि जैसे पानी जो है मेरे जूतों में ऐसे आगे पीछे घूम रहा है। सही बात है, फुल गीले हुए हुए यार, गलत हो गया, ऐसे निकल भी नहीं रहा ना पानी, ये भी मसला है। तो यार काफ़ी ज़्यादा मुझे मुश्किल हो रही है, बिकॉज मेरा जूता जो है बिल्कुल गीला है। और उसके बाद यही मसले के पाँव जो है ना जूते के अंदर ही स्लिप हो रहा है और 2 बार जो है ना पाँव मेरा ऐसे टेढ़ा हुआ है। उसके बाद जैकेट मैंने पहन ली है बिकॉज मुश्किल हो रहा है चलने में इसको पकड़ के। तो अभी चलते जा रहे हैं, तो बस थोड़ा सा और नीचे है। अभी मैं आपको व्यू दिखाता हूँ। 1 2 3 माशाल्लाह, बीच में पानी बह रहा है, साथ साथ पहाड़ों के दरमियान जो है, पहाड़ों के दरमियान भाई आपका भाई अभी जो है नहाएगा। और उसके बाद यार पहाड़ों पे चढ़ चढ़ के ऐसे आदी हो गए हैं ना कि अब चढ़ना कुछ भी नहीं लगता। तो अभी हम आबशार के पास पहुंच गए। तो आपको अगर मैं नज़ारा दिखाऊं तो ओए होए माशाल्लाह, ब्लू पानी यार, ग्रीन ग्रीन ब्लू ब्लू, माशाल्लाह से बहुत प्यारा व्यू। आप ऊपर चेक करें, खुद आपके सामने सब कुछ है। आप लोग खुद ही बताएं, अभी भी व्यू नहीं प्यारा लगा तो खुद बता दें। और यार व्यू प्यारा लगा है तो फिर से मैं कह रहा हूँ प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। बहुत ख्वारी के बाद है, मैं भी सीधा अंदर जाता हूँ, है थोड़ी सी गहरी, बट हम इधर तक हमारा आएगा तो हम उधर तक गिरे। अभी मैं नीचे जा रहा हूँ तो जाते हैं।
काफी मजा आ रहा है यार। आप लोगों को व्यू कैसा लगे ये बताओ भाई। क्या माहौल है, ये माहौल है यार। गजब बेइज्जती है। हमारे जाबिर भाई बड़े अच्छे हैं और ये चीज दिल पे आती है। जाबिर का मोबाइल बहुत है अभी तो यार। नीचे आ गए, गहरी भी बहुत है, ऊपर होता है बंदा, नीचे जा रहा है। काफी यार मजा आ रहा है, गहरी बहुत है। व्यू आपके सामने है। ऐसे पकड़ लो। इधर 2 मिनट बैठे हुए हैं, पाँव शाँव धो ले क्योंकि पाँव जो है जूते हाथ में पकड़ गए थे। मेरे तो वैसे ही गीले हो गए लेकिन फिर वो ख़राब हो जाते हैं। आप सब छोड़े माशाल्लाह इस पहाड़ की लेयर्स चेक करें, कितने मज़े की जो कट जो है ना इस पे लगे हुए मज़े के यार। बहुत अच्छी लेयर बनी हुई है और ये भी इधर से आ रहा है पानी, बट वो आबशार बड़े मज़े की थी। तो अब बस घर की तरफ जा रहे हैं और अब आप लोगों से बस मुलाकात होगी हमारी घर जाके ही मियाँ वाली बस। और बस खाना खाते हुए शायद हो, लेकिन अब मियाँ वाली जाके आप लोगों से मुलाकात होती है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और अगर अभी तक फिर से मैं क्या इधर हम अहमदाबाद वाली साइड से आ रहे हैं। पीछे रह गया। हाँ पीछे। नहीं जी, ये आने मोनाल कसम। मोनाल? हाँ उधर से। मोनाल इधर आना हुआ? मोनाल उधर जी, इस्लामाबाद है। इधर जाओ ना। मरी से भी ऊपर आ गए हम लोग। इतना हमारे साथ सीन हुआ है कि हम निकलते निकलते घोड़ा गली के करीब ही पहुंच गए थे। थोड़ा सा हमने टर्न लेना था, थोड़ा और जाना तो घोड़ा गली आ जाना तो। और अभी बहुत ऊपर आ गए हैं, बस चलते जा रहे हैं। देखते हैं, भूख उरूज पे, मोबाइल भी चार्ज नहीं है, साथ लीड भी नहीं है। आसमानों की ऊंचाई में आ चुके हैं यार। गलती से गलत रास्ते से इतना हमें प्यारा व्यू मिल गया। जो नसीब में होता है वो मिलना ही होता है। बादल हमारे से नीचे भी हैं, ऊपर भी हैं। मिड रेंज जो है बादलों के उसमें हम घूम रहे हैं और काफ़ी यार मज़ा भी आ रहा है। लेकिन हमारे साथ सीन यही हो गया है ना कि हमारी गाड़ी का जो है पेट्रोल कम है, वो भी बहुत कम है। मोनाल हमारे यहाँ से अभी करीबन 35 भाई मोनाल अभी 35-34 किलोमीटर रहता है और गाड़ी का पेट्रोल उतना नहीं है। और आपको तो पता है पहाड़ी एरिया पे एवरेज भी कम ही मिलती है गाड़ी की। जूते रख जा रहे हैं इस्लामाबाद को छोड़ के, घर की तरफ बैठ गए हैं। अब बस घर जाके
तो जी ख़त्म करते हैं इस व्लॉग को। आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा तो चैनल सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, जितना हो सके शेयर कर देना। होती है आप लोगों से एक न्यू व्लॉग में मुलाकात, एक न्यू और अच्छे कंटेंट के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अल्लाह हाफिज़।